हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो आप सब? ठीक ठाक। आपका अपना दोस्त आरिश और एक नए वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि इस मोबाइल फोन में साउंड नहीं आ रहा है। आपको एक वीडियो प्ले करके दिखाएंगे, लेकिन अगर कॉलिंग करते हैं तो स्पीकर का साउंड आता है, यानी स्पीकर ठीक है, सब कुछ ठीक है, फिर भी अगर साउंड नहीं आता है तो एक बार आपको कहीं भी दिखाने से पहले इस वीडियो को पूरी देखना जरूरी है। ये कहीं कॉल करते हैं इसमें हम, तो देखिए इस नंबर पे हमने कॉल किया है। अब इसका स्पीकर ऑन करते हैं। आपका खाता अस्थायी तौर पर बंद कर दिया गया। देखिए इसमें साउंड आ रहा है। रिचार्ज कराएं। आपका खाता अस्थायी तौर पर बंद कर दिया गया है, कृपया रिचार्ज कराएं। तो ये आ रहा है, लेकिन वीडियो प्ले करने के बाद साउंड नहीं आ रहा है। अब दिखाते हैं आपको वीडियो प्ले करके, इसके बाद उसी वीडियो को प्ले करके दिखाएंगे जब इस मोबाइल को हम ठीक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस वीडियो को हम प्ले करते हैं और फुल साउंड है, लेकिन कोई साउंड इसमें नहीं आ रहा है। तो फिर से हम इसी वीडियो को आपको प्ले करके भी दिखाएंगे और साउंड भी दिखाएंगे इसको ठीक करके। तो इसके लिए आपको करना क्या है, एक प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है, ये वाला हेडफोन मोड ऑफ। तो हमारा ये इंस्टॉल है, हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद एक बार इसको रीसेट कर लेना है, इसके बाद फिर से ओपन करना है। थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना होगा। तो यहाँ पे आपको एक हेडफोन का आइकन दिख रहा है, इस पे हमें क्लिक करना है। इस पे 3 प्रोसेस है, ये तीनों प्रोसेस जब ब्लू हो जाएगा तो हमारा ये प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो यहाँ से कंप्लीट हो चुका है, और ये जो ऊपर में स्पीकर का साउंड दिख रहा है, इस पे क्लिक करके इसे भी हमें तीनों प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। ठीक है। अब प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है टेस्ट, आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। तो आपका जो मोबाइल का रिंगटोन है वो अगर बजने लगा तो समझिए कि आपका मोबाइल में जो साउंड प्रॉब्लम था वो ठीक हो चुका है। अब चलिए हम देखते हैं उस वीडियो को बजाकर। जो वीडियो हम बजा रहे थे तो नहीं चल रहा था, उसको देखते हैं। तो यही वो वीडियो है, इसको प्ले किया है हमने। देखिए फर्स्ट क्लास, ये ठीक हो चुका है। तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।